ओम शांति। वीसीडी नंबर 3625, मॉर्निंग क्लास डेटेड 11th नवंबर 1968, क्लैरिफिकेशन डेट 29th मई 2021। आज का प्रातः क्लास है 11 नवंबर 1968। टुडेज मॉर्निंग क्लास इज ऑफ द 11th नवंबर 1968। इट इज एन इनकम्प्लीट वाणी विच हैज बीन कट। बरोबर आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना हो। सर्टेनली The ancient deity religion is being established. अर्थात उसमें कोई दूसरे धर्म की धारणाओं की मिक्सरिटी नहीं होती है। It means the dharanas of the other religions aren't mixed in it. और अभी ये स्थापना सनातन धर्म की शुद्ध कौन करते हैं? Now, who establishes the pure ancient religion? भाई वो तो भगवान ही करते हैं। Brother, God himself does that. भगवान के अलावा और ऐसे देवी देवता धर्म की स्थापना कौन कर सकते? Who else except for God can establish such ancient deity religion? Om Narko Narayana Nari Kulakshmi banay sakta hai. Who can transform a man into Narayan and a woman into Lakshmi? Parantu manushyon ki buddhi tamo pradhan banne ke karan भ्रष्टाचारी बनने के कारण, भ्रष्ट इंद्रियों से आचरण करने के कारण बुद्धि तमोप्रधान बन जाती। But because the intellect of the human beings becomes tamopradan and corrupt, their intellect becomes tamopradan because of performing actions through the corrupt indriya. वो बात एक भगवान ही नरसी नारायण मनुष्य से देवता बनाई सकती है वो ड्रामा के पेन अनुसार भूल जाती है। So, they forget this fact according to the drama plan that it is God himself who can transform a man into Narayan, a human being into a deity. जब ये ड्रामा के प्लान अनुसार कहा जाता है तो जो कुछ भी ड्रामा में होता है उसको ड्रामा के प्लान अनुसार ही तो हो गया। When it is said according to the drama plan, whatever happens in the drama will be said to be according to the drama plan itself. जैसे नाटक ड्रामा ही हो गया। It is just like a play, a drama. तो सभी जैसे कि ड्रामा के वशीभूत हैं। So, it is like everyone is in the control of drama. जो भी 500-700 करोड़ एक्टर्स मनुष्य मात्र हैं, वो सब ड्रामा के वशीभूत हैं। All the 5 to 7 billion actors, human beings, are in the control of drama. ये तो का बाप भी कहते हैं। कि मैं भी आत्माओं का बाप हूँ। The unlimited father also says, I am the unlimited father of the souls.
मैं भी ड्रामा की वशीभूत हूँ। इवन आई एम इन द कंट्रोल ऑफ ड्रामा। मैं समझाता हूँ, मेरे दो भी पार्ट मिला हुआ है इस ड्रामा। सो आई एक्सप्लेन टू यू दैट आई टू हैव रिसीव्ड अ पार्ट इन दिस ड्रामा। मुझे अविनाशी पार्ट नहीं मिला हुआ है, उनका पार्ट नहीं मिला हुआ है, परंतु ड्रामा के प्लान अनुसार ही कहेंगे जो भी मिला हुआ है तो मैं वो ही पार्ट बजाता हूँ जो धर्म पिताओं ने बजाया। दो I haven't received an imperishable, an all-round part. Whatever part I have received will be said to be just according to the drama plan. So, I play the same part which the religious fathers have played. धर्म पिताओं ने भी 100 वर्ष के अंदर अपने अपने धर्म की अपनी अपनी धारणाओं की स्थापना की। The religious fathers had also established their religion and dharanas within 100 years. So, I play that very part on the fixed time. निश्चित समय का। बाप, टीचर और गुरु का भी मुझे पार्ट है। I have received the part of the father, the teacher, as well as the guru. धर्म पिताओं को पाप का ही पार्ट मिला हुआ है। Those religious fathers have received just the part of the father. अपने अपने धर्म के followers के बाप हैं। They are the fathers of the followers of their respective religions. ऐसे तो नहीं, जो कुछ सुनाते हैं उसको विस्तार में व्याख्या करके भी समझा। It isn't that whatever they narrate, they also clarify it and explain in detail. और न गुरु का होगा पार्ट। And they don't have the part of a guru either. गुरु तो उसे कहा जाता है जो गुरुत्वाकर्षण का काम करे, सब को वापस आत्मलोक में ले जाए शांति धाम। The one who performs the task of gravitational force, who takes everyone back to the soul world, the abode of peace, is called a guru. शांति धाम में ले जाने का पार्ट तो इस समय मैं ही बजाता हूँ। It is only me who plays the part of taking everyone to the abode of peace now. अभी है समझाने की बात। Now it is something to explain. कि भाई मैं आत्माओं का बाप निराकार, आत्मा भी निराकार। Brother, I the father of souls am incorporeal and the souls are also incorporeal. जैसे आत्माएं बिना शरीर के कोई काम नहीं कर सकती, पार्ट नहीं बजा सकती, तो मैं आत्माओं का भी है का बाप भी बिना शरीर धारण किए कोई पार्ट नहीं बजा सकता। जस्ट लाइक द सोल्स कैन नॉट परफॉर्म एनी टास्क विदाउट अ बॉडी, दे कांट प्ले देयर पार्ट, सिमिलरली आई द अनलिमिटेड फादर ऑफ द सोल्स two cannot play any part without taking on a body. It is because I am always incorporeal. बने शरीर में प्रवेश करके पार्ट भी बजाता हूँ।
परंतु शरीर की कर्मेंद्रियों से मेरा कोई लगाव नहीं होता। Though I enter the body and play the part, but I don't have any attachment with the कर्मेंद्रिया of the body. तो ये बाप का स्पेशल परिचय है, वो देना होता है। So, you should give this special introduction of the father to others. ये ऐसा पार्ट तुरिया पार्ट वो तो एक ही वो सुप्रीम आत्मा है जो बजा सकती है। इट इज ओनली द वन सुप्रीम सोल हु कैन प्ले सच यूनिक पार्ट। और जिसको फादर भी कहा जाता है, ही इज ऑल्सो कॉल्ड द फादर। धर्म पिताओं को तो सिर्फ ब्रदर्स कहा जाता है। एंड दोस रिलीजियस फादर्स आर जस्ट कॉल्ड ब्रदर्स। ये एक बेहद के बाप के बच्चे। सब ब्रदर्स है, आत्मा आत्मा भाई भाई। द चिल्ड्रन ऑफ द वन अनलिमिटेड फादर आर ऑल ब्रदर्स फॉर ईच अदर। ऑल द सोल्स आर ब्रदर्स फॉर ईच अदर। निराकार बाप के निराकार आत्मा रूपी बच्चे हैं। They are the children in the form of the incorporeal souls of the incorporeal father. और कभी भी कोई आत्मा को ऐसे नहीं कहेंगे कि ये ब्रदर फिर कोई टीचर हैं या वो गुरु है। You can never say this for any soul that a brother is the teacher or the guru. You can't call them that. No. एक ही शरीर के द्वारा एक ही व्यक्तित्व के द्वारा बाप टीचर सदगुरु का एक ही महिमा है। There is the glory of only the one in the form of the father, the teacher and the Sadguru, only through one body and one personality. और वो सुप्रीम आत्मा बेहद का बाप है, सब का बाप। And he is the supreme soul, the unlimited father. He is everyone's father. मना ऐसे नहीं कि सिर्फ मनुष्य मात्र की आत्माओं का बाप है, नहीं। इट मीन्स इट इज़न्ट दैट ही इज़ द फादर ऑफ जस्ट द ह्यूमन सोल्स, नो। जो भी प्राणी मात्र हैं, पशु पक्षी कीड़े मकोड़े सब का शरीर तो होता है ना, छोटा बड़ा। ऑल द क्रीचर्स द एनिमल्स बर्ड्स इंसेक्ट्स एंड स्पाइडर्स All of them do have a small or big body, don't they? There is certainly a soul present in them. He is the father of all the souls. He is everyone's father and he is knowledgeful as well. There is the entire knowledge in him. Now, you should remember these facts, shouldn't you? बेहद के बाप के बारे में, सुप्रीम बाप टीचर सुप्रीम गुरु के बारे में ये सारी बातें भूलनी तो नहीं चाहिए ना। यू शुडंट फॉरगेट ऑल दीज फैक्ट्स अबाउट द अनलिमिटेड फादर द सुप्रीम फादर द टीचर एंड द सुप्रीम गुरु, शुड यू? परंतु पढ़ाई में सब स्टूडेंट से एक जैसी तो होते नहीं है। बट
all the students aren't alike in studies. वो तो पढ़ाई में कच्चे होते हैं, कोई नंबर वाले पक्के होते हैं. Some are weak and some are sharp in studies number wise. वैसे कच्चे पक्के जरूर होने के लिए. So there will definitely be such weak and sharp ones. क्यों? Why? क्योंकि ये तो राजधानी स्थापन होनी है ना, नंबर वार पुरुषार्थ अनुसार राजधानी स्थापन भी. It is because the capital has to be established number wise according to their purushart, isn't it? The capital will be established. और राजधानी में बड़ी की बड़ा पाटधारी, बड़ी की बड़ा पावरफुल राजा भी चाहिए. And the king who is the highest and the most powerful actor is also required in the capital. Sahyogini Rani bhi chahiye. His cooperator, the queen, is also required. Phir unke bade bade bazi sahyogi hote hain, wo bhi to chahiye na. Then his very big ministers who are his helpers are also required, aren't they? Adhikari, ye sara kaam sambhalte. The officials manage a lot of work. Aur phir sab ki seva karne wale das dasi bhi to number wale hote hain na. And then there are also number wise servants and maids who serve everyone, aren't there? Sabse incha pad hai chandala. The lowest position is of a chandala. Jo aapke main shareer chhod ke jaati hain unke liye bhi shareer ko thikane lagate hain. The souls who leave their body and go away, they dispose of their dead body. वो है सबसे नीचा पद. That is the lowest position. ये नंबर वार स्थापना अभी भी ऐसे होगी जैसे कल पहले हुई. Now the establishment will take place exactly the same way, number wise, as it had taken place a cycle ago. और जिसने जैसा पुरुषार्थ किया है आत्मा ने वैसी ही हो. इट विल हैपन एग्जैक्टली द सेम वे एज अ सोल वुड हैव मेड पुरुषार्थ इन द प्रीवियस साइकिल. अभी पुरुषोत्तम संगम युग में पुरुषार्थ कैसे कैसे करते हैं वो तो झट मालूम पड़ जाए. Now, how someone makes purushart in the Purushottam conference age, you come to know it immediately. ऐसे स्थूल में मालूम पड़ता है. You come to know it physically. साकार में मालूम पड़ता है, ऐसे नहीं कि सूक्ष्म में मालूम पड़ता है. नहीं. Yes, you come to know it in a corporeal form. It isn't that you come to know it in a subtle form. No. Sthool mein hi malum padta hai. You certainly come to know it in a corporeal form. Ki bhai ye jo purushart number wala karte hain ye aise hai. Brother, the purushart that he makes number wise is this way. आत्मा बाप को इतना याद करती है, इतना ये नहीं याद करती. दिस सोल रिमेम्बर्स द फादर टू दिस एक्सटेंट एंड दैट वन डजंट रिमेम्बर हिम टू दैट एक्सटेंट. और नहीं याद करती है तो ये देवान में रहती. एंड इफ ही डजंट रिमेम्बर हिम
he stays body conscious. अपन को आत्मा नहीं समझती. He doesn't consider himself to be a soul. जो अपन को आत्मा समझ करके याद करती है ये नॉलेज में अच्छी है. And the one who considers himself to be a soul and remembers the father, he is good at knowledge. क्योंकि आत्माओं के बाप से वो नॉलेजफुल है, उसे आत्मा बनकर के अच्छी नॉलेज है. It is because he takes the knowledge nicely from the father of the souls who is knowledgeful, staying in soul conscious stage. तो ये समझा जाता है उनकी आत्मिक स्थिति से या उनके देहभान से, उनके देहभान के कर्मों से. क्या कहा? ये समझा जाता है उनकी एक्टिविटी से. So, it is understood through their soul conscious stage, their body consciousness, or through their body conscious actions. What was said? It is understood through their activity that this one is a good knowledgeable. He is a good Purusharthi. परंतु ऐसे नहीं, वो तो डायरेक्ट कहते हैं क्योंकि थोड़ा कोई फंक ना हो जाए उन्हें तो वो दिल सुस्त ना हो जाए उन्हें. The unlimited father can say that, but it is not that he says it directly, otherwise someone may run away or become displeased. है ना? वो शांत हो जाए उस अफसोस में कि मेरे लिए बाप ने ये क्या कह दिया. It happens like that, doesn't it? He may lose enthusiasm because of sorrow, thinking, what has father said for me? And those who listen to it, what will they say? तो देखो, उनमें देवान आ जाएगा ना? So look, he will become body conscious, won't he? Yes, he will. Otherwise, the father can say that to them. Anyone can say that. तो उनकी सर्विस से साफ मालूम पड़ जाता है. इट इज बिकॉज एवरीथिंग इज एविडेंट फ्रॉम देयर सर्विस. सर्विस के ऊपर सारा बता दी. एवरीथिंग इज बेस्ड ऑन सर्विस. ये आत्मा क्या करती है, वो आत्मा क्या करती है. आत्माओं का सब पता चलता है ना सर्विस से. What this soul does, what that soul does, he comes to know everything of the souls through their service, doesn't he? और ये सब क्या करते हैं? And what do all these people do? क्योंकि अपने अपने प्रकार के ग्रुप भी बन जाते हैं ना. It is because they also form groups of their own kind, don't they?
वो क्या मालूम नहीं कर सकता है? Can't everyone come to know of that? ये तो बिल्कुल ही कॉमन बात है। Knowing this is absolutely common. मालूम पड़ जाना। इसमें कोई आत्मा को नहीं जानना है। अंदरूनी की आत्मा क्या है? It is nothing about knowing the soul internally in this, about knowing what the soul is. नहीं। No. आत्मा शरीर के द्वारा, शरीर की कर्मेंद्रियों के द्वारा अथवा मन सा बुद्धि के वाइब्रेशन के द्वारा वो भी सेवा करती है। कोई आत्मा को नहीं जानना है अंदरूनी। Whatever service the soul does through the body, through the karmendriya of the body, or through the vibrations of the mind and intellect, it is nothing about knowing the soul internally in this. ये तो उनके शरीर के द्वारा भी पता चल जाता। You can come to know about it even through his body. और बिल्कुल अच्छी तरह से समझा जा सकता है। एंड यू कैन अंडरस्टैंड इट वेरी नाइसली। तो सारा सर्विस के ऊपर मदार है। एवरीथिंग इज बेस्ड ऑन सर्विस। मदार है ही सारा सर्विस के ऊपर। एवरीथिंग इज सर्टेनली बेस्ड ऑन सर्विस। बाप भी आकर के सर्विस करती है। The father also does service after coming. कौन सा बाप? Which father? है? बेहद का आत्माओं का बाप और मनुष्य सच्ची का बाप। The unlimited father of the souls and the father of the human world. दोनों मिलकर के काम करते हैं ना सेवा का। Both of them perform the task of service together, don't they? तो क्या क्या सर्विस करते हैं तुम समझ सकते हो? You can understand what all service they do. जान सकते हो कि इनके पास क्या नॉलेज है। And you can come to know what knowledge they have. तो याद की बात है कि याद की वो किसकी याद करेंगे? There is a subject of remembrance. Who will they remember? अरे ये याद तो बच्चों को करना है। अरे it is the children who have to remember. इसलिए याद करना है। Why do they have to remember? पुण्यात्मा बनने के लिए। To become a noble soul. देह भान में रहते हैं नहीं याद करते हैं तो पाप आत्मा बनने के लिए। If they stay body conscious, if they don't remember, they become sinful souls. बाकी नंबर वन अपवित्र से पवित्र तो सबको बनना है। As for the rest, everyone has to become pure from impure number wise. Abhi, ye hai sabse jaasti subject. Now, this is the most important subject. Kya? What? Ya. Remembrance. Ha. Yes. Yaad karo. पवित्र बनो। रिमेम्बर द फादर एंड बिकम प्योर। तो पवित्र बनने की धारणा करनी पड़ती है। सो
you have to assimilate purity. और ये पवित्र बनने की धारणा करना बहुत डिफिकल्ट है. एंड इट इज वेरी डिफिकल्ट टू एसिमिलेट प्योरिटी. है ना? बाबा कहते हैं ना, नालिश तो बहुत सहज है. इजंट इट? बाबा सेज, डजंट ही? द नॉलेज इज वेरी इजी. और ये नॉलेज है जो मुश्किल को सहज करने वाला भी यद का बाप आया हुआ है, ये तो नॉलेज को बहुत सहज कर देगा. एंड एज रिगार्ड्स दिस नॉलेज, द फादर हु मेक्स समथिंग डिफिकल्ट इनटू इजी हैज कम. ही मेक्स नॉलेज वेरी इजी. सच्चाई की नॉलेज है. धर्म पिताओं ने या धर्म गुरुओं ने जन्म जन्मांतर नहीं दे पाए. द रिलीजियस फादर्स और द रिलीजियस गुरुज कुडंट गिव द नॉलेज ऑफ ट्रूथ फॉर मेनी बर्थ्स. दे कुडंट गिव इट इन 2500 इयर्स ईदर. वीर का बाप आकर के इतना समय थोड़ी लगाते हैं, हजारों वर्ष का. That unlimited father doesn't take such a long time of thousands of years. थोड़े समय में ही सारी नॉलेज मिल जाती. You receive the entire knowledge just within a short period. देखो बाप शुरू से आए. Now look, the father has come from the beginning. इस बात की शुरू से? From the beginning of what? धर्म स्थापना का जो टाइम है और धर्म पिताओं की तरह 100 साल का, उसमें शुरू से आए हैं बाप. और ये योग और नाली सीखना भी आती. His time period of establishing the religion is of 100 years, like the other religious fathers. The father has come from its beginning, and he has been teaching this yoga and knowledge. Yoga mane yad? Yog means yad, remembrance. जिसको देखा जाता है, उसको कर्म इंद्रियों से अनुभव किया जाता है, वो तो याद आता है. Whoever we see and experience through the karma indriya, we certainly remember him. और फिर सृष्टि के आदि मध्यंत की नाली सिखलाते. And then he teaches the knowledge of the beginning, middle and the end of the world. तो अभी ये नॉलेज तो बहुत इजी हो गई. सो दिस नॉलेज इज वेरी इजी नाउ. उन धर्म पिताओं ने, उन धर्म गुरुओं ने तो लाखों वर्ष का गपोरा लगा दिया, तो बहुत कठिन बात हो गई. दोज रिलीजियस फादर्स, रिलीजियस गुरुज हैड स्प्रेड द रूमर अबाउट द ड्यूरेशन ऑफ द वर्ल्ड टू बी 100,000s ऑफ इयर्स. सो इट बिकेम समथिंग वेरी डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड. कि भाई 84 लाख योनियों के गपोड़े के कारण 84 लाख योनियों में भ्रमण आत्मा करती है, तब एक जन्म मनुष्य का मिलता है. ब्रदर, बिकॉज ऑफ द रूमर ऑफ द 8.4 मिलियन स्पीशीज, दे सेड द सोल रिसीव्स अ बर्थ ऑफ अ ह्यूमन बीइंग आफ्टर वॉन्डरिंग इन 8.4 मिलियन स्पीशीज. तो नॉलेज कठिन हो जाएगी, सहज हो जाएगी, कठिन हो जाएगी. सो विल द नॉलेज बिकम डिफिकल्ट और विल इट बिकम इजी? इट विल बिकम डिफिकल्ट. परंतु अभी तो बाप ने बता दिया कि जो बीज है, जिस वृक्ष का, जिस पौधे का होता है,
वही पौधा पैदा होगा ना। मनुष्य का बीज आत्मा होगी तो मनुष्य का ही जन्म मिलेगा। But now the father has said that a seed of a particular tree or a plant will grow into the same plant, won't it? If a soul is a seed of a human being, it will have a birth of a human being alone. और तो ये सृष्टि का चक्र लाखों वर्ष का नहीं है, ये तो 605,000 वर्ष का है। And this cycle of the world isn't of 100,000s of years, it is only of 5,000 years. ये नॉलेज बहुत इजी हो जाती है। So this knowledge becomes very easy. बाकी रही योग की बात। Rest is the subject of yog. परंतु योग जिसको याद कहा जाता है, इस याद में सभी थिरकते। योग विच इज कॉल्ड रिमेम्बरेंस, एवरीवन बिकम अनस्टेबल इन इट। क्यों? व्हाई? क्यों थिरक जाते हैं? व्हाई डू दे बिकम अनस्टेबल? क्योंकि नॉलेज की जो पढ़ाई है ना, जो बाप आकर पढ़ाई पढ़ाते हैं, उस नॉलेज में कोई कच्चे होते हैं, कोई पक्के होते हैं। It is because some are weak and some are sharp in the knowledge that the father teaches after coming. जो पक्के होते हैं ऐसे नहीं कि वो नहीं थिरकते। As for those who are sharp, it isn't that they don't become unstable. याद में तो सभी थिरकते। Everyone become unstable in remembrance. क्योंकि जन्म जन्मांतर का जो देहधारियों का संग किया है ना, वो संग का रंग मनोबुद्धि में संस्कार में बैठा हुआ है, वो देहाभिमान याद आ जाता है। It is because they had taken the company of the bodily beings for many births, didn't they? That color of the company has taken root in their mind, intellect and sanskars. They remember that body consciousness. And when they become body conscious, many necessities of the body arise. And these many necessities of the body should definitely arise. भाई जब आत्मा अपन को देह समझेगी तो देह को ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, रोटी चाहिए, पदार्थ चाहिए, कपड़ा चाहिए, मकान चाहिए। ब्रदर, व्हेन अ सोल कंसीडर्स इटसेल्फ टू बी अ बॉडी नीड्स दिस दैट फूड थिंग्स क्लोथिंग शेल्टर। ये चाहिए चाहिए की रट लग जाती है। There is a queue of desires. ये दिल में आती है ना? है? These desires come in your heart, don't they? चाहिए चाहिए की बात अपन को देह में समझने से आती है। They come when you consider yourself to be a body. नहीं आनी चाहिए। It shouldn't come. बिल्कुल नहीं आनी चाहिए। बाप कहते हैं कि तुम तो अभी बनवास में हो। क्या? It shouldn't come at all. The father says, now you are in vanvas. To live in a jungle, to lead a simple life. What? दुनिया एक कांटों का जंगल है, दुखदाई है। जंगल में कांटे होते हैं ना, कांटे दुखदाई होते हैं कि फूलों की तरह सुखदाई होते हैं? कांटे तो दुखदाई। तो ये सारी दुनिया कलयुग के अंत में आकर के कांटों का जंगल बन गई। दिस वर्ल्ड इज अ जंगल ऑफ थॉर्न्स, इट इज सोरो गिविंग। देयर आर थॉर्न्स इन अ जंगल, आर देयर? आर दीज थॉर्न्स सोरो गिविंग?
or are they joy-giving like flowers? They are certainly sorrow-giving. So, this entire world has become the world of thorns in the end of the Iron Age. तो तुमको तो बाप ने समझाई दिया है कि इसे काटोगे जंगल में अपन को आत्मा समझ करके रहो तो बुद्धि में बैठेगा कि हम वनवास में कहां वास करते हैं वन कहो जंगल कहो फॉरेस्ट कहो फॉरेस्ट ऑफ थॉर्न्स है इसको कहा जाता है वानप्रस्थ जाने के लिए The father has explained to you, stay in his jungle of thorns, considering yourself to be a soul. So it will sit in your intellect that you are living in a jungle. Where do you live? Call it van, jungle or forest. This is the forest of thorns. This is called to be vanprastha. Yeah. What? वाणी से परे हो जाओ गो बियॉन्ड स्पीच जब देहधार में रहेंगे तो देहधारियों का संग करेंगे इफ यू स्टे बॉडी कॉन्शियस यू विल कंपनी द बॉडीली बीइंग्स उनसे बात करनी पड़ेगी कि नहीं विल यू हैव टू स्पीक टू देम और नॉट नहीं करनी पड़ेगी और जब अपन को आत्मा समझेंगे जंगल में रहेंगे देवान तो है ही नहीं तो फिर वान प्रस्थ में जाने के लिए वनवास में रहने के लिए कहा जाता है Won't you have to? You will have to. And if you consider yourself to be a soul, you will stay in the jungle. There won't be body consciousness at all. So, it is asked to live in a jungle in order to become vanprastha. जानते हो कि हम सबको मौत चाहिए. You do know, all of us want death now. What? क्या? मौत देह को आती है या आत्मा को आती है? आत्मा तो अविनाशी है. What? Does the body die or does the soul die? The soul is certainly imperishable. देखो मौत आती है. It is a body that dies. तो ये देह को छोड़ करके जाना है. You have to go after leaving the body. शुद्ध आत्मा बनके जाना है. You have to go becoming a pure soul. हमको जानना है कि हम कोई भी चीज अब ऐसे पहन नहीं सकते हैं जिसमें देवान बढ़े. You have to go. Now you can't wear any of such thing which increases body consciousness. ऐसी कोई भी चीज हम धारण नहीं कर सकते. तो भाई ये अच्छी जूती चाहिए ये अच्छी चप्पल ये अच्छी साड़ी चाहिए ये अच्छा कुर्ता चाहिए नवाबी टाइप का. You can't wear anything like that, saying, brother, I want good shoes, fine slippers, a good sari, a good kurta of nawabi, royal style. अगर कोई भी चीज है बहुत अच्छी तो वो देहभान खींचेगी या कम करेगी देहभान को बढ़ाएगी है ना. If something is very nice, will it increase body consciousness or will it decrease it? It will increase body consciousness, won't it? जो भी बाहरी दुनिया की चीजें हैं शरीर भी देखो खींचता है घड़ी घड़ी देह बांध में आ जाता है. Everything of the outside world, look, the body also attracts others.
you become body conscious every moment. आ जाती है देवहन में, तो इसमें मेहनत है. यू बिकम बॉडी कॉन्शियस सो इट रिक्वायर्स हार्ड वर्क. आत्माभिमान में रहने के लिए मेहनत. देर इज हार्ड वर्क इन्वॉल्व इन बिकमिंग सोल कॉन्शियस. और फिर मेहनत के बगैर तो कोई इतनी बड़ी विश्व की बात सही थोड़ी मिल सकती है. एंड देन यू कांट प्रोसीड सच अ बिग इम्प्रेशन ऑफ द वर्ल्ड विदाउट हार्ड वर्क. तो तुम बच्चे नंबरवार पुरुषार्थ के अनुसार कल्प कल्प ये कोई कम कोई ज्यादा कोई मीडियम ये मेहनत करते आए. सो यू चिल्ड्रन हैव बीन मेकिंग दिस एफर्ट एवरी साइकिल. सम मेक लेस एफर्ट, सम मोर, सम मीडियम, नंबर वाइज अकॉर्डिंग टू देयर पुरुषार्थ. और वो ही कल्प कल्प करते रहेंगे जैसे अभी करेंगे. एंड यू विल कीप डूइंग द सेम एवरी साइकिल एज यू डू इट नाउ. अभी जैसा पुरुषार्थ करेंगे, अभी जैसी मेहनत करेंगे और मेहनत करके ऊंच पद पाएंगे, वैसा ही कल्प कल्प का तुम्हारा पक्का कि परिवर्तन होगा. कोई परिवर्तन होने वाला नहीं. As the purushad you make now, as you work hard now and attain a high position after working hard, it will be fixed for you exactly the same way for every cycle. Or will it change? It won't change at all. और फिर रिजल्ट प्रत्यक्ष होती है कि कौन क्या पद पाएगा. And then the result will be declared. Who will receive which position? ऊंच पद पाएगा, मीडियम पद पाएगा, नीच पद पाएगा. ऐसे नहीं कि रिजल्ट प्रत्यक्ष नहीं होगी, वो होती जाएगी. Will he receive a high position, a medium position, or a low position? It isn't that the result won't be declared. It will be declared gradually. Second page of the morning class dated 11th November 1968. Second line. जितना जितना स्कूल का टाइम नजदीक आता है और स्कूल में तो एग्जाम तो होता ही है. सो द मोर द नियरर द टाइम अप्रोचेस इन स्कूल एग्जामिनेशंस सर्टेनली टेक प्लेस इन द स्कूल. तो वो झट मालूम पड़ता है कि भाई ये पास होने का है, ये पास होने का नहीं. सो एवरी वन कम्स टू नो ऑफ इट इमीडिएटली दैट दिस वन विल पास एंड दिस वन वोंट पास. बाकी शुरुआत में थोड़ा ही मालूम पड़ता है. एज फॉर द रेस्ट यू डोंट कम टू नो इट इन द बिगनिंग. फाइनल एग्जाम जब नजदीक आ जाता है तो सबको अपना अपना पता तो पड़ता है ना. When the final examination comes near, everyone certainly comes to know of their position, don't they? अभी पढ़ना ही शुरू किया है, पहले इतना ध्यान नहीं दिया. You have just started studying now. You didn't pay much attention earlier. हाँ, इतना जरूर है कि पास्ट में जो वो आते हैं ट्रांसफर हो जाते हैं, वो करके ट्रांसफर फिर आते. यस दिस इज सर्टेन दैट दोज हु केम इन द पास्ट दे केम आफ्टर बीइंग ट्रांसफर्ड.
तो जब ट्रांसफर होकर के आते हैं नीची कक्षा से ऊंची कक्षा में, तो फिर उनको साथियों में उन स्टूडेंट्स में समझा जाता है कि भाई ये जो नंबर वार ट्रांसफर करके आए हैं, जरूर इन्होंने नीची कक्षा पास करके आए हैं ना, तो जरूर इन्होंने अच्छी मेहनत की। सो when they come after being transferred from a lower class to a higher class, it is considered for those purusharthis, those students, rather, they have come after being transferred number wise. They have come after passing the lower class, haven't they? So they have definitely made good efforts. इसलिए अब ये number wise. This is why they have come here number wise. Hello. Om Shanti.